तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। और आप सभी लोग का कहना चाहिए क्वेरी आ रहा है कि की डिप्रेशन क्या चीज़ होता है। की डिप्रेशन पर आवर, चलिए मैं लिख देता हूँ की डिप्रेशन पर आवर। ठीक है, तो बने रही है इस वीडियो में, मैं आपको पूरा क्लियर कर दूंगा कि क्या चीज़ होता है। तो जैसे कि देखो, इस लाइन को लिखने में, चलो इस लाइन को मैं दोबारा लिखता हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22, देखिए इज इक्वल टू 22 की डिप्रेशन। मतलब कि ये जो लाइन मैंने लिखा यहाँ पर, ठीक है ना, इसमें जितना बार मेरे को की को प्रेस करना पड़ा उसको बोला जाता है की डिप्रेशन। की डिप्रेशन होता है उसमें इंटर है, उसके बाद जो है शिफ्ट है, उसके बाद जो एरो की हम लोग जो कीबोर्ड में यूज करते हैं, इन सबको माइनस कर दी जाता है। जैसे कि हम एक हिंदी में लिख लेते हैं, अब हिंदी में आपको समझा देता हूँ। कृतिदेव फॉन्ट यूज करते हैं और चलिए ये लीजिए, राम आम खाता है, राम आम खाता है। ठीक है, अब चलिए ये कितना की डिप्रेशन होगा इसको मैं आपको काउंट करके बता रहा हूँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। अब देखिए शिफ्ट के साथ मैं एज दबा रहा हूँ तो ये 2 नहीं गिनाएगा बल्कि 1 गिनाएगा। ठीक है, यहाँ पर हुआ इक्वल टू 16। ठीक है, बराबर करना चाहिए 16 की डिप्रेशन। क्लियर, इसमें जो स्पेस है ना वो भी काउंट होता है। ठीक है, तो हम कोई लाइन लिखते हैं तो कितने बार की को प्रेस करते हैं ना, तो उसे बोला जाता है की डिप्रेशन। की स्ट्रोक्स अलग चीज़ होता है ना, जब की स्ट्रोक काउंट करते हैं तो उसमें इंटर है, शिफ्ट है, ये सब काउंट होता है, लेकिन की डिप्रेशन में वो काउंट नहीं होता है। अब चलिए आप लोग के लिए मैं बता देता हूँ कि 5000 की डिप्रेशन में कितना वर्ड आएगा, कैसे होगा क्या। ठीक है, चलिए इसके लिए भी हमने जो है बाकायदा तैयारी कर रखी, ये देख लीजिए। ठीक, अब चलिए एक सामान्य सा एक कहना चाहिए उदाहरण है, ये ले लीजिए। ये 5 लाइन है। ठीक है, 1 2 3 4 5। ठीक, ये 5 लाइन हमने लिखा है कृतिदेव में। इसमें कितने बार की डिप्रेशन हुआ है या एक लाइन में कितने डिप्रेशन हुआ है देख लीजिए। इस लाइन में 79 की डिप्रेशन हुआ है, इस लाइन में 82 की डिप्रेशन हुआ है, इस लाइन में 78 की डिप्रेशन हुआ है, इस लाइन में 76 की डिप्रेशन हुआ है, इस लाइन में 81 की डिप्रेशन हुआ है। आप इसका जो एवरेज है ले सकते हैं 80। ठीक है, अब देखिए हर लाइन में कितना वर्ड आ रहा है, 15 16 17 16 15। हम एवरेज में ले सकते हैं, इसको 16 लेते हैं। ठीक है, एवरेज वर्ड इक्वल टू 16, अर्थात कुल मिला के 80 डिप्रेशन में, 80 की डिप्रेशन में 16 वर्ड जो है आ रहा है। ठीक है, 80 की डिप्रेशन में। तो चलिए अब 5000 की डिप्रेशन में कितना होगा मैं आपको काउंट करके बता रहा हूँ। देखिए 5000 चूँकि की डिप्रेशन चाहिए 1 घंटा में। ठीक है, तो 15 मिनट में कितना चाहिए आप जो है, चलिए हम कैलकुलेटर निकाल लेते हैं, गणित पढ़े हैं तो इसका यूज तो होना ही चाहिए। 5000 डिवाइड बाई 4। ठीक है ना, क्योंकि 15 चौक 60, कितना 1250 की डिप्रेशन। इसका तात्पर्य है आपको 15 मिनट में 1250 की डिप्रेशन टाइप करना पड़ेगा। ठीक है, या उतना बार की को दबाना पड़ेगा। अब इसको समझ लीजिए, 1250 की डिप्रेशन, इसमें आप 80 का डिवाइड कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि एक लाइन में कितना डिप्रेशन आ रहा है, 80। ठीक, तो डिवाइड बाई कितना हुआ, 80। आपको कितने लाइन टाइप करने पड़ेंगे, लगभग 16 लाइन के आसपास। ठीक है, 15.625 मतलब कि 16 लाइन के आसपास। अब देखिए एक लाइन में कितना शब्द है, इधर देख लीजिए, एक लाइन में एवरेज है 16 शब्द, तो इसको चलिए हम 16 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ये ले लीजिए, ये तो आपको मोटी मोटा 250 जो वर्ड है वो आपको टाइप करेंगे कितना मिनट में, आपको 10 मिनट में, सॉरी 15 मिनट में 250 वर्ड इन 15 मिनट। क्लियर, ठीक है ना। अब 250 वर्ड आप जो है टाइप करेंगे 15 मिनट में, तो 1 मिनट में कितना टाइप होगा, तो देख लीजिए 250 डिवाइड बाई
15 इक्वल टू 16.6। मतलब कि ये जो 5000 kph है ये 16.6 WPM या वर्ड पर मिनट का स्पीड है। एकदम क्लियर ना। मतलब आप लोग समझे, जो 5000 kph का जो एग्जाम आप लोग दिलाने वाले हो, जैसे कि यहाँ देख सकते हो ये 4 है, मतलब 4 दूनी 8 हो गया, ठीक है ना, 8 परीक्षा। तो इसमें जो हिंदी अंग्रेजी ये 5000 की डिप्रेशन प्रति घंटा है, ये वास्तव में 16.6 शब्द प्रति मिनट है। ठीक है, 16.6 शब्द प्रति मिनट। क्लियर, ठीक है ना। अब चलिए आप लोग को एक और का मैं कैलकुलेट करके बता रहा हूँ। ये 8000 की डिप्रेशन है, ठीक है, 8000 की डिप्रेशन है। चूंकि आप जो है 8000 की डिप्रेशन कितना में है, 1 घंटा में, ठीक है। तो 15 मिनट में कितना रहेगा, सीधी सी बात है, 8000 में आप डिवाइड कीजिए 4 का, कितना हुआ 2000, ठीक है। तो 2000 की डिप्रेशन आपको टाइप करना पड़ेगा कितने में, 15 मिनट में। क्लियर, यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं 15 मिनट। क्लियर। अब देख लीजिए, इसको शब्द में कन्वर्ट करते हैं। 2000 की डिप्रेशन है, इसको हम डिवाइड करते हैं 80 से, ठीक है। तो ये कितना हुआ 25, अर्थात आपको 25 लाइन जो है वो टाइप करने पड़ेंगे, 25 लाइन, ठीक। कितने में, अब देखिए 25 लाइन आपको टाइप करने पड़ेंगे कितने मिनट में, 15 मिनट में। एक लाइन में कितना शब्द है, तो मोटी मोटा 16 शब्द। तो 25 गुणी 16 कितना हुआ, 400 शब्द आपको टाइप करने पड़ेंगे कितने मिनट में, 15 मिनट में, ठीक है। अब देख लीजिए, इस 400 को डिवाइड कर दीजिए आप कितने में, 15 में, डिवाइड बाई 15 इक्वल टू हुआ 26.6, 26.6 WPM। ये जो 8000 की डिप्रेशन यहाँ जो बन रहा था, ठीक है ना, 8000 की डिप्रेशन, 8000 की डिप्रेशन kph जो इक्वल टू कितना हुआ, 26 WPM की स्पीड, ठीक। अब आपको लगभग बिल्कुल क्लियर हो गया। 5000 मतलब 16.6 और 8000 मतलब 26.6 WPM। आप इस तरह से इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। मैं ये PDF आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से आप लोग इसको देख लीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।